बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम आपको शाही टुकड़े बनाना सिखा रहे हैं। इसके लिए हमने ये ब्रेड ले ली थी और अब हम इसको फ्राई कर रहे हैं घी में। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको फ्राई करेंगे। खाना चाहे कितना ही शानदार हो, लेकिन बाद में अगर कोई स्वीट डिश ना हो तो मज़ा अधूरा रह जाता है। तो इसलिए ये सिखा रहे हैं आपको। तो इसलिए बनाइएगा लजीज शाही टुकड़े और सर्व करिएगा अपने मील्स में। और अब हम एक पैन में दूध ले रहे हैं। हमने तकरीबन 1 लीटर दूध लिया है। नाज़रीन, हमने कुछ स्प्राइट ज़ाफ़रान भिगो कर रखे थे दूध में। अब हम ये इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही चीनी भी आप डाल देंगे, तकरीबन 2 कप। नाज़रीन, दूध गर्म हो चुका है। अब हम इसमें कुछ चॉप्ड हमारे पास ड्राई फ्रूट्स हैं, वो ऐड कर रहे हैं। और साथ ही हम ऐड कर देंगे इसमें ज़र्दे का रंग 1/4 चम्मच, जिससे ये कलर आ चुका है। और आपको या इसमें मीठा खोया ऐड करना है 1/2 कप या फिर कंडेंस्ड मिल्क। तो जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें ऐड करें। कंडेंस्ड मिल्क की लिंक हम आपको नीचे सेंड कर देंगे। हमने सिखाया था वो बनाना है इसमें। और अब हम इसमें ब्रेड, जो हमारी फ्राइड ब्रेड थी, वो डिप कर करके निकाल लेंगे अपनी सर्विंग डिश में। उसका कड़ा हुआ ये दूध होगा वो आप ऊपर से इसमें डाल देंगे। तो नाज़रीन, आपको हमारी ये झटपट शाही टुकड़े की रेसिपी कैसी लगी? आप अपनी फीडबैक ज़रूर दें और ये स्वीट डिश ज़रूर ट्राई करें। इंशाल्लाह ताला आपके घर में सबको बहुत पसंद आएगी। तो जुड़े रहिए लजीज़ पकवान से और सीखते रहिए एक से बढ़कर एक डिशेस। सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। आगे लाइक और शेयर करें। दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह ताला मिलते हैं फिर से एक नई झटपट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।